दोस्तों ये वीवो का सेट है जिसका मॉडल है Y28 5G। आज मेरे से एक गलती हुआ, वो गलती मैं दिखाना चाहता हूँ कि क्या गलती हुआ है। ये देखिए गलती ये है, ये फिल्म है जो कि कट गया डिस्प्ले कटिंग के समय। इसका स्क्रीन पूरा टूटा हुआ था। उस स्क्रीन को काट के निकालते समय मैंने कुछ बातों का ध्यान नहीं रखा, जिसकी वजह से ये फिल्म कट गया और ये डिस्प्ले हो गया ख़राब। ये देखिए, ये देखिए, ये फिल्म कट गया। अब ये इस फिल्म को पूरा काट के निकालना पड़ेगा, दोबारा से इसे लगाना, तब ये जाके पूरा कंप्लीट होगा, वरना ये डिस्प्ले है ख़राब। इसलिए डिस्प्ले काटते समय बहुत ध्यान से काटना पड़ता है ताकि डिस्प्ले ख़राब ना हो। ये पूरा प्रॉपर काम कर रहा, कोई दिक्कत नहीं, बस प्रॉब्लम है तो दिक्कत यही है।